आपके पास एक स्कूटर था और आज आपके पास में जेट एयरक्राफ्ट्स का, हेलीकॉप्टर्स का एक फ्लीट है। कहाँ से कहाँ आ गए? रजत भाई, इतना बता सकता हूँ कि मैं ग्राउंड से जुड़ा हुआ आदमी हूँ और आज भी मेरे को स्कूटर चलाने वाला, रिक्शा में जाने वाला, बस में जाने वाला या जेट में जाने वाला, वो सब हर आदमी की मानसिकता क्या होती है उसका मेरे को पूरा अंदाज है, क्योंकि मैं वो जर्नी से पास किया हुआ हूँ। तो मेरे को आज मैं कहाँ पे हूँ, मैं कोई जेट में जा रहा हूँ, तो उसका मतलब वो नहीं है कि मैं ज़मीन से मेरा पग जुड़ा हुआ नहीं।